नमस्कार दर्शक बंधु आपण मान को एमटी जॉब रे स्वागत। तो फ्रेंड्स देखंतु आज भिडियोटी रही रेलवे रिक्रुटमेंट तरफ आज भिडियोटी रही जमीती कि बहुत स्टूडेंट कर डिमांड रहुछि जे आमर बहुत गुड़िए तो वैकेंसी आसुछि स्टेट लेवल डिस्ट्रिक्ट लेवल सेंट्रल लेवल एसएससी आसुछि बैंकिंग आसुछि किंतु रेलवे जॉब कोन पई आसुनी। तो फ्रेंड्स देखंतु तारि पई आज भिडियोटी रही जे रेलवे जॉब को लेकिन। तो फ्रेंड्स देखंतु आपनकर रेलवे ग्रुप डी आरआरसी ग्रुप डी रही थाए 10th लेवल रो एवं आरआरबी एनटीपीसी रही थाए +2 लेवल रो कोन पई वैकेंसी आसु नाही देखंतु मु आपन को जणाउछि। जेमति कि देखंतु मु आपनकर ऑफिशियल वेबसाइट रे विजिट कली। ऑफिशियल वेबसाइट रे देखंतु आरआरसी रे गली आरआरसी रे जाई कि ऑफिशियल वेबसाइट रे मु विजिट कली। देखंतु ऑफिशियल वेबसाइट रे अछि देखंतु आपनकर डिसेंबर 5 2021 रे ही गोटे नोटिस आछि। कोन नोटिस आछि ना देखंतु फ्रेंड्स पीडीएफ मध्य मु डाउनलोड करूचे। देखंतु ए जगह कौन कह जाइए ना देखंतु आपण ए जगह तले देखि पारुथिबे एटा देखि पारुथिबे 3 नंबर पॉइंट टी आपनकर रेलवे कौन करथिला ना ग्रुप डी एवं एनटीपीसी पदवी बाहर करथिला 2019 रे 2019 रे जते बेले बाहर करथिला ग्रुप डी एवं एनटीपीसी। तो एनटीपीसी रे टायर 1 हे थाए टायर 2 हे थाए एवं ग्रुप डी रे केवल टायर 1 ही हे थाए। तो एनटीपीसी रे टायर 1 एग्जाम कंप्लीट हे जाइथिला तो तार रिजल्ट आसीबो अनाउंस करा जायछि जे जनवरी 15 2022 रे एनटीपीसी रो टायर 1 रो रिजल्ट आसीबो एवं टायर 2 एग्जाम टी हबो फेब्रुआरी 14 रु फेब्रुआरी 18 भितरे। तापर आउ गोटे शॉर्ट नोटिस आसी जे जेउ 2019 रे पिला माने आवेदन करथिले रेलवे ग्रुप डी रे 10th लेवल पिला भाबंतु 2019 रे आवेदन करथिले रेलवे पाई ग्रुप डी पोस्ट रे 10th लेवल पिला तांको एग्जाम वर्तमान पर्यंत हेई नै एवं से शॉर्ट नोटिस टे बाहर करी की कहि छि जे डिसेंबर 15 2021 रे से ऑफिशियल वेबसाइट रे गोटे लिंक दबो जेउ लिंक रे आपण माने देखिबे जे आपनकर फोटो किंबा सिग्नेचर मिस हे जाई छि कि जेउ में पिला माने आवेदन करथिले 2019 रे तांकर फोटो एवं सिग्नेचर मिस हे जाई छि जदी कैंसिल हे जाई छि ताले से माने पुनी आउथरे आवेदन करिवे। जेउ पिला माने आवेदन करथिले तांको पई केवल कुआ जाउछि केवल फोटो एवं सिग्नेचर को नेकी कुआ जाउछि। तो भाबंतु फ्रेंड्स 2019 रे बाहर थिला एबे पर्यंत एग्जाम हेई नै एवं से कहूछि जे जहार कैंसिल हे जाइथिला सिग्नेचर फोटो से माने एबे पुणी आउथरे अप्लाई करो बोली। तो डिसेंबर 15 रे तांकर डेट रहिबो। तो भाबंतु 2019 रे अप्लाई करथिले पिला एबे तांको कोन कहा जाउछि ना चेक करो बोली। तो डिसेंबर मास रे तांको चेक करिया पई कहा जाउछि तापरे पुणी कोन हबो ना पाखा पाखी फेब्रुआरी मास आडे एग्जाम हबो। तो टायर 1 केवल हम फेब्रुआरी जदि एग्जाम है तो पुणी 2 रु 4 मास लगी पारे रिजल्ट आसिया पई तापरे पुणी समय लागिवो फिजिकल पई ग्रुप डी पोस्ट रे फिजिकल रही फिजिकल पई मध्य पुणी 2 रु 4 मास समय लागिवो तापरे मेडिकल पई मध्य 1 रु 2 मास समय लागिवो पुणी मेरिट लिस्ट बाहरिवो। तो देखंतु फ्रेंड्स रेलवे रिक्रुटमेंट जदि भी आसीबो 2022 रे कोनोसी भी चांस नाही जे रेलवे रिक्रुटमेंट आसीबो बोली। जदि भी आसीबो 2023 लास्ट आडुआ आसीबो रेलवे रिक्रुटमेंट। तो ये आपंकर डाउट क्लीयर हो जाइथिबो मु जो ये सब जतिकी भी कहली ये सब कहिबार कारण एया जे आपण जानतु जे सठिकटा कोन रेलवे रिक्रुटमेंट आसीबो केबे। एबे जो आपण फ्रीज ऑफ अलर्ट रे विजिट करिकी देखंती जे कोन आसीची कि रेलवे रो वैकेंसी जे रेलवे रो वैकेंसी गुडी को आसी थाई से गुडी को हला अप्रेंटिस वैकेंसी। अप्रेंटिस जो आपण करंती जेमिति कंप्यूटर करिकी गोटे सर्टिफिकेट पांती से परिका आपण अप्रेंटिस कोर्स करिकी गोटे सर्टिफिकेट पाइबे आ किछि 7 रु 10 हजार टका सैलरी पाइबे। किंतु फ्रेंड्स आपण जानतु जे रेलवे रिक्रुटमेंट आसीबो 2023 लास्ट आडुआ आसीबो। तो देखंतु एबे बहुत समय अछि आपण आराम रे घरे बसी डेली 4 घंटा लेखा पढंतु प्रिपरेशन करंतु सिलेबस कवर करंतु जेतेले 2023 रे वैकेंसी आसीबो आपण थर करे ही एग्जाम क्लियर करिवे। आपण देखंतु रेलवे ग्रुप डी रे 10th लेवल पोस्ट रे लक्षे पोस्ट 70,000 पोस्ट आसे से परिका +2 लेवल एनटीपीसी रे मध्य 30,000 40,000 पोस्ट आसे। तो देखंतु एनटीपीसी रे +2 पास होइथिबा सहित 50% मार्क रखिथिले एलिजिबल हुअंती एवं ग्रुप डी रे सिंपल 10th रे जते % मार्क रखिथिले मध्य एलिजिबल होई जानती। तो आपण एबेटू टार्गेट नियंतु 2023 रे वैकेंसी आसीबो ता पूर्वरु आसीबार कोनोसी भी चांस नाही। आपण कोनोसी भी चैनल रे जदि देखुचंते रेलवे रो रिक्रुटमेंट आसिला तो ताहा अप्रेंटिस कोर्स थिबो नहले ताहा आपनकर थिबो ये थिबो स्पोर्ट्स कोटा पोस्ट थिबो किंतु रेलवे रिक्रुटमेंट आसीबो 2023 लास्ट को। एती कथा ध्यान दियंतु एवं प्रिपरेशन करंतु। जदि भी कोनोसी डाउट रहउची कमेंट बॉक्स रे विजिट करी कमेंट करंतु। मे बी हेई पारे रेलवे रो आरपीएफ पुलिस रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स जो आरपीएफ पुलिस रेलवे पुलिस जो ताहा आसी पारे 2022 रे किंतु एई सबु आसीबो नाही। पुणी आउ गोटे कथा फ्रेंड्स जो रेलवे एग्जाम हबो रेलवे आउ एग्जाम टी को कंडक्ट करिवो नाही सीटी माध्यम रे हबो एग्जाम टी
कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट माध्यम रे रेलवे एग्जाम टी हम तो सीटी एवं कौन आपण मैंने जब जानापी चाहते ताले डिस्क्रिप्शन में विजिट करूँ डिस्क्रिप्शन में सीटी माने कौन ता ऊपर गोटे वीडियो अपलोड होता से वीडियो को देखी नेबे।